टेक 7 एक्शन। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है नमूसत। तो आप लोग देख रहे हैं मूनलाइट व्लॉग। आज मैं आपको बताऊंगा कि हमारे घर मेहमान आए थे तो हमने क्या क्या की। प्लीज शुरू करते हैं। डू नॉट फॉरगेट सब्सक्राइब। सबसे पहले हमने उनसे सलाम ली, फिर हमने उनको टी सर्व की और फिर हमने उनको स्नैक्स सर्व किया, जिनमें से ये छोटा सा प्रीव्यू है। देखिए और एंजॉय करिए। मजा आया। A few moments later. टाइम हो गया तो अभी हमने अपने मेहमान गेस्ट के सामने बिरयानी रखी है जो कि मेरी अम्मी ने बनाई थी। वैसे भी आपको पता है कि मेरी अम्मी कितना अच्छा खाना बनाती हैं, तो फिर देखें और एंजॉय करें। खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। रुको जरा, सबर करो। अरे एक तो चीज रह ही गई थी। इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? डिजर्ट तो दिखाया ही नहीं आपको मैंने। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। The next day. Five hours later. मैंने वो खा लेना। क्या देख रहे हो? आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरी इस तरह की वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय चैनल। अल्लाह हाफिज़।